हर कहानी में एक हीरो होता है जिसकी हिम्मत और जज्बे को देखकर कुछ कर गुजरने का मन करता है। हमारे बीच भी कुछ ऐसे ही हीरोज हैं, हमारे जननायक, और इनकी कहानियां बॉलीवुड की किसी फिल्म से कम नहीं है। तो आइए देखते हैं हमारे नायकों की कहानियां। My school days, I had a lot of troubles because my family situation is very poor on that days. My neighbors also studying in the same school. So if anybody will come and speak to me, they will tell, don't speak to her because her family is like this. So no one will speak to me. They will avoid, in their friendship group, they will avoid me. Because of my inferiority complex, I won't speak with anyone. If any crowd, if I see 10 members, 5 members, I will feel nervous to speak. After finishing my 12th standard, my relatives all told because your family situation is like this, so drop out the studies and tell her to go some job for 1 year, 1 or 2 years, and then we will make her to marry. But I told her I am interested to study because I don't have any assets like house or jewels like that, so that I need only study is my asset, is going to be my asset. So I want to study. So she fought with my relatives, no, I will make her to study. Romba young liye marriage aanadhaal school la padikkanungra and mentality liye marriage. Ipo enga paati enak chinnadhula solluvaanga padichina or velaikku ponena problem irukadhu, edhavo life problem irundhalum nee solve pannirlaa adu vechu appdi paarenga. Themrai Selvi ki maa ne socha ki jo sapne wo khud nahi dekh saki उनकी बेटी देखेगी और पूरे भी करेगी, और उन सपनों को पूरा करने के लिए उन्होंने जनलक्ष्मी से कई लोन लिए, कुछ छोटे मोटे काम करने के लिए और कुछ थेमराई सेल्वी की पढ़ाई के लिए। और किस्मत से एमबीए के बाद थेमराई सेल्वी को अपनी पहली नौकरी का जो ऑफर मिला वो था जनलक्ष्मी फाइनेंशियल सर्विसेज से। On first days of they make me to go to field, so we all team members all went for that field, that customer place. And my team members told, you just go and get that money, madam. We will go to some other house. We will go and visit some other customer house. So, okay, I told, okay, and I went to that house. She started to tell her problems, about her problems fully. She told, please give me 3 days time. I will surely repay the amount. But what I felt, she is so problem in the house, she is troubling a lot. So why should not we give 1 week time? So I told her I will give 1 week time. And again my team members came, and so they all get tensed. They told, seriously, you will not fit for this job, madam. Please go to your native place itself. I felt bad only, like, oh, why I thought, oh, I did something wrong. So I told them to teach me how to speak to the customer. I will learn from you. When I was alone, I got a confident. I can see most of the crowds in customer crowds in the field. So when I going and speaking to them, automatically my shyness all went out, and I spoke with them boldly, no issues. And now I changed. Now I'm a leader for one branch. I'm guiding others. Others following me. They are reporting me. They are giving respect for me. So in beginning, I didn't get any respect in my childhood. Nowadays, I'm getting so much of respect. I don't have a very big dream, and I don't want to be famous or popular. I don't want to be like that. And I should take care of my family. I should get one own house, and I have to make them to sit in that house. Sometimes I feel myself super, okay, I changed this much, I have changed. Still I have to change, still I have to be very bold. This is not enough. इधर तो कोई काम नहीं था जो एग्रीकल्चर का अलावा, एग्रीकल्चर करने के लिए पैसा भी नहीं थे, सो इधर भी छोटा मोटा काम करते थे पापा ने। तो उस टाइम में गाय लेने के भी पैसा नहीं है पापा के पास, जो अभी हमारे पास जो गांव में कमाने का कोई जरिया नहीं बचा, तो लाखों परिवारों की तरह डोराई बाबू का परिवार भी शहर की ओर चल दिया। पर डोराई बाबू उन लाखों लोगों की भीड़ में खोने वालों में से नहीं थे। बचपन में ही उन्होंने ठान लिया था कि वो जिंदगी में कुछ कर दिखाएंगे। आफ्टर फोर्थ स्टैंडर्ड पास इन बैंगलोर, सो आई स्टार्टेड वर्किंग। सो आई यूज्ड टू गो
construction work. Whenever I get leaves for 2-3 months, school leaves, I used to go construction work. I went with Baba also, I went with some others. So I used to go and I get 20-30 rupees per day. So 3 months which I do, we'll get at least 4,500 to 5,000. So school fees will be around 1,000-1,500 rupees, and we earn for books and we get dresses also. मैंने 10th में 75% स्कोर किया था तो पापा को लगा और ज़्यादा पैसा लगेगा तो पापा ने बोला तो अभी मेरे पास तो 50-60 हज़ार तो नहीं एडजस्ट हो पाएगा उस टाइम में तो लगा गया हम बस तो इतना ही जो भी होगा देख लेंगे आगे तो उसके बाद हम प्लम्बिंग वर्क स्टार्ट किए मेरे को बहुत यूटिलाइज करता था वो लोग क्योंकि मैं बहुत पतला था तब तो बड़ा बड़ा बिल्डिंग्स में एक डक्स होता है 1.5 फीट to 1.5 फीट उसमें हम लोगों को निकाल देते थे पाइप टाइट करने के लिए हम लोगों को इसके लिए यूज़ करते थे ज़्यादा माई एंटायर वर्ल्ड इज़ ओनली टू डू प्लम्बिंग वर्क टू गो टू कॉलेज ओनली कैंपस इज माई एंटायर वर्ल्ड आई डोंट नो एनीथिंग एल्स वन डे माई क्लासमेट माई स्कूल मेट माई हाई स्कूल मेट ही मेट मी इन मैसूर रोड सो ही सेड देर इज़ अ वैकेंसी इन जनलक्ष्मी जस्ट कम ऑन गिव इंटरव्यू मैंने भी सोचा चलो अभी तो फिक्स सैलरी तो है ही नहीं हमारे पास 2,500 ले रहे 3,000 ले रहे वो भी फिक्स नहीं है तो चलो अगर फिक्स सैलरी मिल जाता है तो अच्छा है वो बोल रहा था एवरी मंथ 30 या 31 को सैलरी मिल जाएगा भैया आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आई यूज़ टू आस्क एवरी डे माई फ्रेंड अरे क्या हो गया भाई होगा नहीं होगा फाइनली दे कॉल्ड मी ऑन July 8th सो आई वेंट टू जनलक्ष्मी ऑफिस सो आई जॉइंड ऑन July 9th सो आई वॉज सिटिंग इन सम कॉर्नर I was sitting, people was coming, they just see me and they will laugh and they will go back. I don't know that time why they are laughing. Evening 5:30 ho gaya hai, maine mera friend ko call kiya. Bhai, kya chal raha hai branch mein? So, koi aata hai, poochta hai, tum hi hai kya is area mein join kiya? Chalo, gaya, mara tum. Aisa bol raha hai, kya dara raha hai bhai idhar? Kya hone wala hai? He said me one word that day. स्टिल आई रिमेंबर कितना भी मुश्किल आने दो 6 महीने करो प्रूफ करना है हम बस 6 महीने करो हम इस ब्रांच का राजा बन जाएंगे देखो तो 6 महीने भी नहीं लगे सो वी प्रूव्ड इट इन 4 मंथ्स सो दैट वी आर द बेस्ट फ्रॉम क्रेक टू एरिया हेड देन ब्रांच हेड कलेक्शन मैनेजर देन क्लस्टर हेड सो ये जो जर्नी था ना इस जर्नी में ऐसा चैलेंजेस था बट बहुत मज़ा आ रहा था आप कहाँ भी जाओगे चैलेंजेस रहेगा ही जब मैं काम करना शुरू कर दिया था तब तक पापा काम छोड़ दिया था ही वॉज फाइटिंग विद अस दैट ही वॉन्ट्स टू कम बैक टू विलेज तो हम भी चलो ठीक है पापा को तो हम उसका ड्रीम है एटलीस्ट उसको वो तो हम कर लेंगे तो इसके लिए हम 5-6 years वी फाइट फॉर दैट सो फाइनली दिस ईयर वी डिड खेती किया हम लोग फर्स्ट टाइम राइस फील्ड्स किया सो इट वॉज वेरी नाइस फीलिंग दैट मेरा पापा ने बोल रहा था 15 साल के बाद बेटा हम लोग पहले बार ये किया तो बहुत प्राउड फील हो रहा था तो पापा ने आया एटलीस्ट वो दिखाया कि वी कैन डू दिस वन सो मेरा और भी प्लान है कि एटलीस्ट वी शुड हैव अच्छा वाला घर जो छत वाला घर होना चाहिए एटलीस्ट बिकॉज इस घर में कितना दिन रह पाओगे बट बाबा ने बोलता है तो हम 2 लोग रहेंगे यही काफ़ी है हम लोगों के लिए तो और नहीं चाहिए बट मेरा ड्रीम है कि घर बनाना है सो बैंगलोर में घर बनाना भी मेरा ड्रीम है सो लेट्स सी व्हाट विल हैपन सभी लोग बोलता है अरे पैसा पैसा बोल के मत बोलना अगर आप बोलोगे ना जो भी मैंने आज तक किया है मेरे को ना पैसा कमाना था तो वो पैसा कमाने के लिए आई लर्न द थिंग्स व्हेन आई वॉज इन क्रैक I thought that I want to earn per day 1,000 rupees. That is my goal. So, Janlakshmi, hote hote mere ko ek aisa bana diya na, you should dream big, goal big. So, I want to grow. So, Ramesh Ramnathan says that, like, I want to see that one of my crack, he need to grow to CEO level. So, why can't I? So, no one knows. So, why can't I? We'll try. How much I can go? I can.
ये अभी 10 साल से नहीं, मैं काफ़ी टाइम से ही कर रहा हूँ। ये सोचो मैं बचपन से ही कर रहा हूँ। माता पिता बोलने लगे हमारे परिवार में किसी ने सब चीज़ें नहीं बजाई हैं, आप क्यों कर रहे हो ये काम, हमें अच्छा नहीं लगता, ये जो छोटी जाति के लोग होते हैं, जो नीचे होते हैं, वो लोग काम करते हैं, ये तुम क्यों कर रहे हो ये काम। मैंने बोला ठीक है, ये हुनर है, किसी को भी मिल सकती है, किसी को पढ़ाई की विद्या मिल जाती है, मुझे बजाने की विद्या मिली है, जब मिली है तो मैं उसे यूज करता हूँ। सतीश पेशे से तो एक सफाई कर्मचारी है, पर उनका सपना एक संगीतकार बनना है और उनकी पत्नी पूजा को उनकी इस काबिलियत पर पूरा यकीन है। पूजा ने ठान लिया कि वो उनके सपने पूरे करने में सतीश का हर कदम साथ देंगी। पहले इनके पास कीबोर्ड नहीं था, तो ये फंक्शंस के लिए किसी किसी से कीबोर्ड लेते थे, और कई बार बिना कीबोर्ड के मतलब इनका प्रोग्राम भी मिस हो जाते थे। 3 महीने का ट्रिप था इनका शिमला का, और 1 महीने के इनके 30,000 रुपये थे, मतलब 90,000 रुपये 3 महीने के। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, 90,000 रुपये। तो हमने सोचा बहुत अच्छा ट्रिप है, कहीं से करते हैं। तो इन्होंने अपने फ्रेंड से मांगा, वही इंस्ट्रूमेंट हमारे पास था नहीं मेन, हमने सबसे मांगा, कोई 1 दिन के लिए देता, कोई 2 दिन के लिए, सब ने मना कर दिया। वो ट्रिप हमारे हाथ से चला गया। मैंने कहा अब तो मुझे कुछ भी करके लोन लेना है और इनको इंस्ट्रूमेंट दिलाना है। जन लक्ष्मी के बारे में मुझे ऐसे पता चला कि हमारे पड़ोस में किसी ने जन लिया था लोन, तो उन्होंने मुझे बताया था कि मैंने टेलरिंग का खोलना है, तो मुझे वहाँ से ऐसे ऐसे जन लक्ष्मी से लोन मिलता है, आप भी देख लो। फिर मेरे मन में ख्याल आया कि क्यों ना मैं भी ये ट्राई करूँ। पहले मैंने सोचा था कि मैं ब्यूटीशियन का खोलूँ, फिर उससे ज़्यादा मैंने सोचा कि इसमें स्कोप तो है लेकिन इतनी इनकम नहीं है, पर मैंने अपना ना सोच के मैंने अपने हस्बैंड का सोचा। एक एक चीज़ के लिए कई बार मेरे बच्चे मैं हम कई बार तरसते थे किसी चीज़ के लिए, हम ले नहीं पाते थे, कुछ कर नहीं पाते थे, रह जाते थे। पर कीबोर्ड जब से हमने लिया, इनके जो आमदनी में थोड़ी सी बढ़ोतरी आई, फंक्शन करते थे, हर चीज़ में पैसे आने लगे, तो फिर मेरे जो हैं बच्चों के लिए जो मैं नहीं कर पा रही थी, फिर वो मैंने सब कुछ करना शुरू किया। इंस्टीट्यूट अभी छोटा सा अपने घर में ही खोला है, उसमें 4-5 बच्चे आते हैं, ये प्रैक्टिस भी करते हैं। आगे आगे हम सोचे थोड़े आमदनी का ज़रिया ज़्यादा हो जाएगा तो हम अपना अलग से पर्सनल कहीं इंस्टीट्यूट खोलेंगे, और आगे म्यूज़िक का थोड़ा सा और भी इंस्ट्रूमेंट लगा के वो करेंगे ताकि और आगे बढ़े। जिस बुलंदी पे मैंने ऊंचाई पे देखना चाहती हूँ, सक्सेस पे देखना चाहती हूँ, मैं वहाँ देखना चाहती हूँ और ये बस वहाँ तक पहुँचे। अच्छे अच्छे जो म्यूज़िशियन हैं जिन्हें हम मैं भी जानती हूँ, ये भी जानते हैं, उनके साथ ये बजाएं, उनके साथ ये काम करें। जैसे इनके और फ्रेंड्स आगे बढ़ गए हैं, बड़े बड़े लोगों के साथ काम कर रहे हैं, ये भी उनके साथ काम करें, मैं ये चाहती हूँ। आई जॉइंड इन जनलक्ष्मी एज सीनियर मैनेजर, देन आफ्टर कंप्लीशन ऑफ 2 years and 3 months, देन अगेन माई प्रोफाइल वॉज चेंज्ड, देन आई बिकेम रीजनल हेड फॉर कर्नाटका रीजन, देन आफ्टर कंप्लीटिंग लाइक 2 years and 4 months, then again they changed my profile to zonal head level. हमारा जो गांव है उत्तर ससन विलेज, तो यहां पे जो भी पढ़ाई वगैरह सब कुछ मतलब बचपन से मतलब गांव में ही गुजारा हूं। पापा तो इसमें पत्थर खदान में काम करते थे, खुद कॉन्ट्रैक्टर जैसा काम करते थे, उसके साथ साथ ये मजदूरी भी खुद करते थे। मैं प्लस टू कॉमर्स शुरू किया तो भैया अकाउंटिंग लाइन में थे, तो उस टाइम में मैं जब सुनता था चार्टर्ड अकाउंटेंट का मतलब क्रेजी वाज देयर, तो मैं सोचा एटलीस्ट मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट बनूंगा। फाइनली फैमिली कंडीशन की वजह से इवन चार्टर्ड कोर्स नहीं कर पाया, इवन कॉस्टिंग एक बार एडमिशन किया फिर वापस आना पड़ा। व्हेन आई वेंट टू मुंबई आफ्टर माय ग्रेजुएशन इन 99, आई अटेंडेड नियर अबाउट 15 to 20 इंटरव्यूज, इवन इंक्लूडिंग चार्टर्ड फार्म्स, इंक्लूडिंग कंपनीज ऑल्सो। एवरीवेयर देर आस्किंग अबाउट whether you have any computer knowledge or not. So I didn't have any idea about computer also. Then finally I engaged myself as laborer, daily wage earner. Then I was getting 60 rupees. Then I thought it's better to go to my native. Then we have independent work, whether it is stone work, whether anything is there, I will be independent, I will do this activity with my father. Girdari Behra ne thaan liya ki
कि वो इन बंद दरवाजों को अपनी मेहनत और जज्बे से खोल देंगे। उनका लक्ष्य साफ था, कंप्यूटर सीखना। उसके लिए उन्हें जो भी करना पड़े वो तैयार थे। और एक फर्स्ट क्लास बीकॉम ग्रेजुएट होने के बावजूद वो एक पत्थर की खान में मजदूरी करने लगे। फर्स्ट डे इट वॉज वेरी हॉरिबल। इवन एक पीस तो निकलना बहुत दूर की बात है, जो जिसको पत्थर खोदना नहीं आता है। मैं पहला दिन सात पीस पत्थर निकाला था, उसी दिन हाथ में खतरनाक मतलब फोड़ आ गया था। मतलब हाथ में तेल लगा के जब मैं गर्म चूल्हा को पकड़ता था दर्द मिटाने के लिए, दैट वॉज रियली मतलब हॉरिबल कंडीशन फॉर मी। क्योंकि मैं जब चूल्हा को पकड़ता था उस टाइम मेरे माँ मेरे पास बैठ के रोती थी, वो चीज़ तो मैं भूल नहीं सकता हूँ। मैंने सकाल सुबह सकाल सकाल पूरा सकाल चार आस भोर चार आसिक पत्थर खादान से गले फास्ट वर्क कले कम कला मैंने पत्थर किसी काटिले काटला आसबे ये मो पा टीफिन करेंगे टीफिन कला जी कंप्यूटर करेंगे कंप्यूटर कला पुणी जी कौट क्लास सरला पुणी जी कौट पुणी पत्थर खादान सब लोग लगभग 20-25 पीस पत्थर निकालते थे। मैं जब सामने रखा था कि मुझे कंप्यूटर कोर्स भी करना है, इसलिए मेरा टारगेट हमेशा रहता था मुझे 25 पीस कैसे भी निकालना है, 200 रुपया कमाना है। तो ऐसे ही कंटिन्यूसली मैं एवरेज 25-28-30 पीस तक जाता था। और एक दिन ने माँ बता रही थी कि मेरे को एक साड़ी चाहिए, तो उसी दिन मैं टारगेट बना के आया घर से, मुझे किसी हाल में 35 पीस निकालना है। जो कि मैं यहाँ पे जो काम कर रहे थे पहले से जब पता लग गया कि ये खदान में कोई 35 पीसेस तब तक नहीं निकाला था, तो उसी दिन मतलब माँ के लिए साड़ी परचेस करना था तब तक मैं 35 पीसेस भी निकाल दिया था। जब मैं पत्थर खदान में जब काम शुरू किया, मेरा कुछ दोस्त थे बचपन का दोस्त थे, जब पत्थर खदान से काम करके मैं जब घर जाता था वो ड्रेस में देख के वो लोग साइड हो जाते थे, बात नहीं करते थे। और कुछ दोस्त हैं जो कि आज तक मेरे साथ जुड़े हुए हैं, सुख दुख में साथ देते रहे हैं, आज तक दे रहे हैं। आगे कुछ लोग बोलेंगे पीछे कुछ बोलेंगे, आपको जो जस्टिफिकली सही लग रहा है यू हैव टू थिंक एथिकली, जो सही लग रहा है थिंक उसके ऊपर काम करना है। मुझे कुछ काम अभी तक तो डिफिकल्ट लगा ही नहीं, लेकिन हाँ एक चीज़ है, समबडी इज़ कमिंग फ्रॉम लाइक हाई फाई बैकग्राउंड और बी स्कूल से कोई आते हैं और एजुकेटेड फैमिली से आते हैं, वो जैसे पॉलिश्ड वे में मैनेज करते हैं, इवन पॉलिश्ड वे में कम्युनिकेशन करते हैं, थोड़ा डिप्लोमेटिक वे में बात करते हैं, सिचुएशन को मैनेज करते हैं, लेकिन मैं थोड़ा डिप्लोमेटिक नहीं बन पाता हूँ। और बाकी जो पॉलिश्ड वे में प्रोफेशनल लाइफ में बात करना चाहिए मैं वो कोशिश कर रहा हूँ। ये पत्थर खदान को हमेशा सामने रखा हूँ, जब 7 से 35 तक आ सकता हूँ और जब वहाँ से पत्थर खदान में काम करके कंप्यूटर कर सकता हूँ, तो उसी दिन मुझे ये सब जो कंप्यूटर वगैरह लैपटॉप ये सब काम वगैरह मुझे ये सब कुछ नहीं लगता है। यहाँ पे जब 8 घंटा काम कर सकता हूँ जो धूप में, तो आराम से ऑफिस में बैठ के तो आराम से ये सारे चीज़ कर सकते हैं। मेरा जो कॉन्फिडेंस है ये पत्थर खदान से ही मेरा शुरू हुआ है, तब से मुझे लग रहा है आई थिंक नथिंग इज इम्पॉसिबल। कामयाबी शब्द में काम पहले आता है, वैसे ही जिंदगी में काम पहले आता है और कामयाबी बाद में। हमारे हीरोज की कहानियां भी यही कहती हैं कि कामयाबी के पीछे नहीं काबिलियत के पीछे भागो, फिर देखो कैसे कामयाबी खुद ब खुद तुम्हारे पीछे आती है।